हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल ब्यूटीफुल ट्रेंड्स। आज के इस वीडियो में मैंने ऐड किए हैं बहुत ही सुंदर से ब्लाउज के फ्रंट नेक डिज़ाइंस विथ मल्टी कट्स एंड स्लीव डिज़ाइंस विथ मल्टी कट्स। सो आप लोग सभी डिज़ाइंस को देखने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। ये वीडियो आप लोग के लिए इम्पॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। सो वीडियो को स्किप मत खींचेगा, नहीं तो हो सकते हैं जो डिज़ाइंस आपको पसंद आने वाले हो आप उसे मिस कर दो। और इनमें से कोई एक डिज़ाइन भी आपको पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को अपना एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा लाल वाले सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके, और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर से प्रेस कीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो को अपलोड करूँ तो आपको उनका नोटिफिकेशन पहुँच जाए और आप मेरे कोई भी वीडियोज़ को मिस ना करें। इस चैनल पे आपको डेली ही न्यू ब्लाउज के एंड डिफरेंट फैशन एंड स्टाइल से रिलेटेड वीडियोस देखने को मिल जाएंगे जो कि आप लोग के लिए यूजफुल वीडियो हो सकती है। और आप भी किसी पर्टिकुलर फैशन पे वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में शेयर ज़रूर कीजिएगा, और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ भी ज़रूर से शेयर कीजिएगा। और इस तरह के नेक डिज़ाइंस को ज़रूर से ट्राई करना, और इस तरह से आप डबल की होल स्लीव में डिज़ाइन को ट्राई कर सकते हो, या फिर आप नेक लाइन के पास टीयर ड्रॉप शेप के कटआउट को दे सकते हो, और आप स्लीव में डायमंड कट शेप को दे सकते हो इस तरह से। और आप नेक लाइन के पास की होल कट को दे सकते हो डबल में, या फिर आप इस तरह से स्लीव में की होल कट को दे सकते हो एंड बटन्स का यूज़ कर सकते हो। और आप मल्टी की होल कट को नेकलाइन के पास दे सकते हो, और आप इस तरह से लीफ कटआउट डिज़ाइन को यूज़ कर सकते हो स्लीव में। और आप नेकलाइन के पास डिफरेंट पैटर्न्स के भी कट को ट्राई कर सकते हो। आप स्लीव में इस तरह से कटआउट डिज़ाइन को यूज़ कर सकते हो। आप ऑफ शोल्डर स्लीव के साथ नेक डिज़ाइन को ट्राई कर सकते हो, या फिर आप इस तरह से वाव डिज़ाइन को यूज़ कर सकते हो मल्टी में। सो गाइस, आपको इनमें से जो भी डिज़ाइंस पसंद आई आप उसे ज़रूर से ट्राई करना। ये सब भी डिज़ाइंस एक से बढ़कर एक है, और ये बहुत ही अमेजिंग लुक देने वाले हैं जैसा कि आप लोग इमेजेस में देख रहे हो। आप इस तरह की डिज़ाइन को प्लेन फैब्रिक, कॉटन फैब्रिक, सिल्क फैब्रिक या डिज़ाइनर फैब्रिक में बनवा सकते हो। सो गाइस, आप ज़रूर से ट्राई करना, और वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू सो मच। बाय बाय।